तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं मल्टी बैगर्स के बारे में कि किस प्रकार से डिफरेंट स्टॉक्स आपको मल्टी बैगर रिटर्न दे सकते हैं, और इसका अपन डिस्कशन करेंगे। सो मल्टी बैगर होता क्या है? व्हाट्स अ मल्टी बैगर? सो मल्टी बैगर इज एनी स्टॉक दैट गोज अप 4-5-6 टाइम्स ओवर अ पीरियड ऑफ लेट्स से 4-5-6 ईयर्स। दैट्स माई डेफिनेशन, बट इट्स अ यूजुअल डेफिनेशन। बाय डेफिनेशन मल्टी बैगर्स मूव इन टाइम्स, दे डोंट मूव इन परसेंटेजेस। सो आई थिंक दैट नोशन शुड बी वेरी मच क्लियर। So that is the main So let's talk about my journey. So I have been drawn to about stock market. I was very fascinated because I once saw CNBC Awaaz running in some screen and I was drawn to it. There was one thing like passive income, right? That drew me, and there was all these influencers all over the place. They're talking about this, that hey, you can earn passive income and all those. And most of us are get glamored by stock market just from this, that they have the ability to make money, right? And it's not learning about the market, but eventually when we go forward in our journeys, so I think learning becomes much more important. That's been the case, right? So if I talk about my investing, I have been investing in 2021, but I have been learning since 2018, it seems. And through stocks, through mutual funds, I have been investing. So CDSL was one stock that I identified, and the notion was simple, that because we are quickly moving towards more and more investments in stocks, in mutual funds, and ultimately a capital market participation is increasing in India, and what that it will do, it will ultimately lead to more revenues for these companies. Because if in a gambling house, who makes the money? The house makes the money, right? The gambler does not make the money, right? So that's why CDSL, because it maintains your demat accounts. It's a depository, and because in India we only have two depository, NSDL and CDSL, and CDSL is the dominant here, so obviously it's a good stock to benefit from if the capital markets are booming. Obviously, here are some of the good books. I would recommend this one. So Thoughtful Investor, this is by Basant Maheshwari essentially, and Basant Maheshwari, I think it's a very good investor. But the main thing is he has done things practically. He has actually made money. He has started from a low capital and then eventually made it. And he seems like very like us. So his knowledge seems to be much more practical, and also in Indian context. But obviously books by Peter Lynch also, like One Up on Wall Street and other books. And this one, Common Stock and Common Profits, very nice book. 100 Baggers, obviously we will discuss about it, the philosophy. So 100 bagger will also obviously a multi bagger, but that's a dream come true. Like, can we get a 100 bagger? That's the thing. So what a multi bagger? So we talked about it, that it will move 5-7 times in the next 5-6 years, multiple time at least it should be do. So basically, what is the price of a stock? The price is essentially nothing but PE multiply by the earnings, because E cancels PE multiply by E, and the E cancels, so we get P on both the sides. So if we want the price to increase, so either the PE should increase or either the earning has to increase. So या तो the stock में earning हो या फिर price earning में expansion हो जाए, P expansion हो जाए, P बड़ा हो जाए. So अगर मल्टी बैगर होगा, सो इट विल बी अ डबल इंजन स्टॉक. जस्ट लाइक वी हैव अ डबल इंजन गवर्नमेंट, वी हैव अ डबल इंजन स्टॉक आल्सो, लेकिन विच देयर विल बी पी एक्सपेंशन एंड देयर विल बी अर्निंग ग्रोथ साइमल्टेनियसली हैपनिंग. अगर इनमें से एक भी नहीं हुआ तो वो कंपाउंडर है. इट विल बी कंपाउंडर, ठीक है, आपको 15-16-18-20% दे देगा, लेकिन इट विल नॉट बी कि आपका आपकी जीवन चेंज कर दे वो स्टॉक. ठीक, तो इसके लिए दोनों चीज होनी चाहिए. तो पी एक्सपेंशन होने के लिए वी हैव टू स्टार्ट फ्रॉम अ लो पी. आप लो पी से स्टार्ट करोगे और धीरे धीरे पी बढ़ता जाएगा. अगर आपने बहुत ज्यादा पी पे खरीद लिया स्टॉक, तो फिर पी एक्सपेंशन का स्कोप ही नहीं बचा ना. तो इसीलिए पी एक्सपेंड होना बहुत इंपॉर्टेंट है. अगली जो चीज है,
की स्टॉक क्वालिटी हाई होनी चाहिए। अब हाई कैसे होती है? एक बिजनेस मॉडल कब अच्छा होता है? जब वो ज्यादा रिटर्न बना के देता है। अगर आपके कम इन्वेस्टमेंट पे कोई ज्यादा रिटर्न बना के देगा, आप बोलोगे कि ही इज अ गुड बिजनेसमैन। इसी तरीके से कोई बिजनेस कम कैपिटल पे ज्यादा रिटर्न बनाता है तो हम कहते हैं कि अच्छा बिजनेस है। और ये हम मेजर कैसे करते हैं? हम मेजर करते हैं भाई रिटर्न ऑन इक्विटी। रिटर्न ऑन इक्विटी बेसिकली क्या होता है कि जो हम नेट प्रॉफिट होता है उसको हम इक्विटी से डिवाइड कर देते हैं। इक्विटी बेसिकली एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज। ठीक। सो रिटर्न ऑन इक्विटी में हम क्या क्या करेंगे? नेट प्रॉफिट को इक्विटी से डिवाइड कर देंगे। और अगर हम एक शेयर के लिए करें तो नेट प्रॉफिट हो जाएगा उसका ईपीएस और ये हो जाएगा आपका बुक वैल्यू। इक्विटी हो जाएगी आपकी बुक वैल्यू। ठीक है, इक्विटी हो जाएगी बुक वैल्यू। कई बार ऐसा होता है कि शेयर या तो हाई क्वालिटी है, कम अर्निंग्स पे आपने खरीद लिया। अब कम अर्निंग्स आपको मतलब कम वैल्यूएशन पे कब मिलेगा? कम पी पे कब मिलेगा स्टॉक? व्हेन समबडी इज गेटिंग लेवरेज्ड आउट ऑफ हिज शेयर्स। बेसिकली कोई बेसिकली बड़ी क्लैमिटी आ रही है, कोविड हो गया, अब तो लोग अपनी हेल्थ पे ज्यादा सोचेंगे कि शेयर मार्केट का सोचेंगे। 2008 की क्राइसिस आ गई। इस तरीके जब बड़े मैक्रो इवेंट्स होते हैं जहाँ पर बहुत ही कोई रिसेशन का डर होता है, कुछ होता है, जब स्टॉक्स कौड़ियों के भाव बिक रहे होते हैं, उस समय पर आपको बहुत ही कम पी पे मिल जाते हैं हाई क्वालिटी स्टॉक्स जिनको आप लेते हो और पैसे बनाते हो, तो आपको उस समय पर खरीदने होते हैं। या फिर आपने कुछ कंपनी का समय खराब चल रहा है, आपको लग रहा है कि अभी समय खराब चला, बाद में अच्छा हो जाएगा, टर्न अराउंड हो जाएगा, कि मे बी कंपनी घाटे में चल रही है, प्रॉफिट में आ जाएगी, इट विल टर्न टू प्रॉफिट, और अभी शायद अर्निंग्स कम है लेकिन फ्यूचर में बहुत अर्निंग्स आने वाली हैं, तो ये भी एक रहता है। तो या तो पी एक्सपेंशन हो जाए या अर्निंग्स ग्रोथ, हमें दोनों ही आनी चाहिए। तो फिर 100 बैगर्स ये बुक है, काफ़ी अच्छी। तो इसमें काफ़ी सारी ऐसे स्टॉक्स को स्टडी करा है, 365 टोटल, जो कि 100 बैगर्स अल्टीमेटली हो गए। और क्या क्या इनमें कॉमनलिटीज थी? तो पहली चीज़ तो कंपाउंडिंग होती कैसे? तो अगर 14% का आपको रिटर्न मिलता है फॉर द पीरियड ऑफ 35 ईयर्स, कोई स्टॉक आपको 14% CAGR दे, रिटर्न जो है ये किसमें हमारे पास में, ये है हमारे पास में CAGR में। अगर 14% CAGR मिलता है, 35 ईयर्स लगते हैं 100 टाइम्स होने के लिए किसी स्टॉक को। 100 बैगर मतलब 100 टाइम्स हो जाए। 16% का रिटर्न लेकर आओगे तो 30 ईयर्स इट विल टेक। फॉर 20% रिटर्न इट विल टेक 25 ईयर्स। बट इफ यू कैन जनरेट दिस, विच इज रियलिस्टिकली पॉसिबल, इट इज डिफिकल्ट टू डू बट इट इज पॉसिबल, दैट इफ यू गेट कंपाउंडिंग ऑफ 26% फॉर 20 ईयर्स, यू विल गेट 100 बैगर। ठीक है, और हम इसी की बात करेंगे। और अगर और आपने रिटर्न बढ़ा लिया तो 15 साल में हो जाएगा 100 बैगर। बट दिस इज डेफिनेटली अचीवेबल। सो दीज आर स्टॉक्स इंडिया में, कुछ हैं उनमें से जो कि पिछले 20 साल में 100 गुना से ऊपर का रिटर्न दिए, कुछ कुछ हैं तो 1000 गुना से भी ज़्यादा दे दिए। जैसे सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है हमारे इन्फोसिस ने, है ना। और इन्फोसिस में मजे की बात थी कि जब वो ये अपना 400-300 टाइम्स अर्निंग पी पर ये ट्रेड करा करता था, एंड ड्यूरिंग 2000 जो क्रैश हुआ था उससे जस्ट पहले था, है ना। तो और लगभग 2900 गुना पैसा बन गया। मतलब एक किसी ने 1 लाख रुपए लगाए होते तो 3 करोड़ बन चुके होते हैं। 3 करोड़ हो गए, ज़्यादा हो गए, सॉरी 30 करोड़ बने होते हैं, है ना। सो देन वी हैव ल्यूपिन, देन वी हैव विप्रो, मदर सनसुमी, श्री सीमेंट, कोटक बैंक। इसमें कुछ आपको चीज़ें कॉमन मिलेंगी। सारे जो स्टॉक्स होंगे इनिशियली दे विल स्टार्ट विद अ लो पी। जब भी मल्टीबैगर्स, जब जहाँ से हमने स्टडी की स्टार्टिंग करी है, और आज इन सब में क्या हो गया है, इनका जो पी है वो बढ़ गया है। सो यू स्टार्ट विद अ लो पी एंड अल्टीमेटली एंड विद अ हाई पी, यानी कि पी एक्सपेंशन हो जाता है। दूसरा, इन सब कंपनीज में अच्छी ग्रोथ आई है, इन सारी की सारी कंपनीज में अर्निंग्स का आपको बैकअप देखने को मिला है। या तो ये कुछ होंगे जैसे कि कोटक बैंक जैसे बैंक्स हो जाएंगे, ठीक है। और बैंक्स में बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है खासकर कि प्राइवेट बैंक, बिकॉज प्राइवेट बैंक क्या है कि इकोनॉमी, अगर इंडिया की इकोनॉमी लेट्स सपोज इट्स ग्रोइंग एट 6% GDP, नॉमिनल GDP में क्या कितनी होगी? 12%, क्योंकि 6% तो रियल GDP है, 6% इज द इन्फ्लेशन इन इंडिया ऑन एन एवरेज, 12% नॉमिनल GDP भी है। साथ में बैंकिंग जो है इट्स अ लिटिल अंडर पेनिट्रेटेड सेक्टर, है ना। और अंडर पेनिट्रेटेड होने की वजह से क्या है कि
कि इसमें ग्रोथ ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू, तो 2-3% की एक्स्ट्रा ग्रोथ बैंकिंग मिल जाती है, 14% का ऑन एन जनरल बैंकिंग ग्रो करती है। बट प्राइवेट बैंक क्या है, ही दे आर टेकिंग अवे मार्केट शेयर फ्रॉम द पब्लिक बैंक। तो वो SBI में आप जाओ, SBI में या कोई भी PNB, तो ये सब इनएफिशिएंट प्लेयर्स हैं, तो यहाँ से मार्केट शेयर ये ले ले रहे हैं, तो वो प्राइवेट बैंक की तरफ जा रहा है। तो चाहे कोई भी वो कोटक, जो इसमें से जो एफिशिएंट बैंक्स हैं, कोटक हो गया, HDFC हो गया, इन्होंने इसलिए बहुत रिटर्न दिया है। दूसरे आपको टेक्नोलॉजी कंपनीज बहुत मिलेंगी, क्योंकि टेक्नोलॉजी में बहुत इंडिया में पैसा बना का, इंडिया में से टेक्नोलॉजी कंपनीज इतने हुई नहीं, IT सर्विसेज ज़्यादा हुआ, तो IT सर्विसेज में बहुत पैसा बना है। तीसरा, यहाँ पर कुछ इस तरीके के इंटरेस्टिंग कंपनीज भी मिलेंगी, जैसे कि PI इंडस्ट्रीज, जो कि केमिकल को यहाँ पर मैन्युफैक्चर कर रहे थे, कि किसी और ने केमिकल को का रिसर्च किया है, ये आउटसोर्स कर देगा PI इंडस्ट्रीज जैसी कंपनीज को, उन्होंने केमिकल बना दिया और फिर उसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं। या बालकृष्ण इंडस्ट्रीज, जहाँ पर ऑफ द हाईवे टायर्स बनाए गए थे ट्रैक्टर्स के और इन सब चीज़ों के, जहाँ पर बहुत कस्टमाइजेशन की ज़रूरत है और इसीलिए लेबर कॉस्ट बहुत ज़्यादा आती है, बिकॉज इंडिया में लेबर बहुत सस्ती है, तो इनके पास एक कॉस्ट एडवांटेज हमेशा से रहा था इस जैसी कंपनीज में, के पास BKT के पास, बालकृष्ण टायर्स के पास, हमारा जहाँ पर बैटरीज बनाकर चीज़ें करी गई। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे कि बहुत सारी आपको कंज्यूमर कंपनीज भी देखने को मिलेंगी, जैसे कि आपका इमामी हो गई, इसके अलावा आपका ब्लू डार्ट हो गया, अमर उजाला हो गया, तो इस तरीके की आपको कई सारी यहाँ पर आप देखेंगे, तो सिम्फनी, TTK, प्रेस्टीज, टाइटन, फिर हो गया हीरो मोटो को आपको वैसे कंज्यूमर तो नहीं बोलेंगे, ऑटो में आ गया, तो आप देखेंगे कंज्यूमर कंपनी आपको बहुत मिलेंगी, आपको पेटलाइट वगैरह, एशियन पेंट्स। इसके अलावा आपको फार्मा की बहुत कंपनीज मिलेंगी, इसके अलावा आपको टेक्नोलॉजी मिलेंगी, और आपको बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज मिलेंगी, और इक्का दुक्का और कंपनीज भी मिलेंगी, बट दीज आर द मोर प्रोमिनेंट एरियाज। तो इंडिया में आपको पैसे बनाने हैं, आपको सिंपल ज़्यादा इतना सोचना ही नहीं है, लॉन्ग टर्म में पैसा बनाना है, आप इन्हीं सेक्टर्स के ऊपर जाएँ, क्या बैंकिंग फाइनेंशियल सर्विसेज के ऊपर जाएँ, टेक्नोलॉजी में, फार्मा में और IT में, सॉरी टेक्नोलॉजी फार्मा, सॉरी IT एक ही है, तो इन्हीं में पैसा ज़्यादा बनता है। और या फिर ऐसे कुछ सेक्टर्स यहाँ पर कुछ कॉम्पिटेटिव एडवांटेज, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल BKT के केस में एक कॉम्पिटेटिव एडवांटेज था लेबर कॉस्ट का, तो इनके जो जो भी कॉम्पिटेटर्स थे, जैसे हम डिस्कस कर भी लेंगे कि टाइटन भी इनके एक कॉम्पिटेटर था, मतलब टाइटन वो अपना टाइटन ज्वेलरी वाला नहीं, दूसरा टाइटन इंटरनेशनल, तो इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट थी बालाकृष्ण इंडस्ट्रीज की, वो सबसे कम थी इनके कॉम्पिटिशन में, एंड डेट्स वाई कि ज़रा दाम घटाएंगे तो ये सामने वाले को वो कर देंगे, आउट कम्पीट कर देंगे। अब जब भी आपको कोई स्टॉक सोच रहे हो कि 100 बैगर हो जाएगा, तो जनरली हमेशा वो लो मार्केट कैप से मिलेगा, इसलिए बोलते हैं कि स्मॉल कैप्स में रिटर्न ज़्यादा होते हैं, ऑल दो रिस्क भी ज़्यादा होता है, वो इसीलिए, क्योंकि क्योंकि अगर कोई एक कंपनी है जिसकी मार्केट कैप फॉर एग्जाम्पल आज है 10 लाख करोड़, तो वो 20 लाख करोड़ होने के लिए उसकी अर्निंग्स को डबल होना पड़ेगा, और रियलिस्टिकली एक कंपनी जो 10 लाख करोड़ मार्केट कैप की होगी, उसकी तो अर्निंग्स भी कुछ 40-50 हज़ार करोड़ की तो होगी ना, तो वो 50 हज़ार करोड़ की अर्निंग्स 1 लाख करोड़ होना बहुत डिफिकल्ट है। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी इतनी अर्निंग्स कर रही है, इतनी प्रॉफिट कमा रही है, तो ऑलरेडी उसकी सारी ब्रांचेस हर जगह पर होंगी, बहुत सारे प्रोडक्ट्स बना के बैठी होगी, तो इतनी ग्रोथ तभी होगी जब कोई कंपनी इतनी बड़ी बन जाती है, तो इंडस्ट्री के साइज से ग्रो करती है, कि अब खुद ही इंडस्ट्री का इतना बड़ा पार्ट बन गए हो, तो इंडस्ट्री से तेज आप कैसे मूव कर लोगे, और इंडस्ट्री तो ऐसा है नहीं कि इतनी जल्दी डबल हो जाएगी, तो उसको समय लगेगा 5-6-7 साल का। वहीं पर एक छोटी कंपनी है, 1000 करोड़ का मार्केट कैप है, मे बी 10-20 करोड़ की अर्निंग्स है, उसको 40 करोड़ की अर्निंग्स होने में ईजी है कंपेरेटिवली, एंड डेट्स वाई स्मॉल कैप्स में पैसा बनता है, क्योंकि स्मॉल कैप्स अगर आपने सही पकड़ लिए और वो ग्रोथ कर गए तो पैसा बन जाता है। तो बेसिकली यही है आपकी कहानी, कि आपने कोई स्मॉल कैप देखा जो कि बाद में आपके इन्वेस्टिंग टाइम के दौरान ही स्मॉल कैप से क्या बन गया, आपका मिड कैप, और मिड कैप से फाइनली क्या बन गया, लार्ज कैप और ब्लू ब्लू चिप। तो मैक्सिमम मनी यहां पे बनता है जब एक स्टॉक है अपनी टोपी बदल लेता है, अपने अपने कैप चेंज कर लेता है, कि स्मॉल कैप से मिड कैप हो गया, मिड कैप से लार्ज कैप हो गया, लो मल्टीपल्स हमेशा स्टार्ट होंगे। अगर आपने वैल्यूएशन, आपने बहुत ज़्यादा बहुत अच्छा स्टॉक भी खरीद लिया बट बहुत ही ऊंची वैल्यूएशन पे खरीद लिया, तो बहुत ज़्यादा पैसा बनेगा नहीं। अगर फॉर एग्जाम्पल आपने कोई स्टॉक 200-300 टाइम्स अर्निंग्स पे खरीद लिया, कितना भी अच्छा स्टॉक है वो, कितनी भी अच्छी ग्रोथ आ रही हो,
लेकिन आपका एक नॉर्मलाइज रिटर्न ही बनेगा, आपका वो जो एक्सपोनेंशियल रिटर्न जो आप ढूंढ रहे हो कि भाई सब स्टॉक चल जाए बिल्कुल, वो तो डिफिकल्ट है। ग्रोथ, ग्रोथ इज द गायत्री मंत्र ऑफ इन्वेस्टिंग। आप ग्रोथ बोलते रहिए, आपके पैसे बन जाएंगे। तो कई बार हम देखते हैं कि कोई खरी कंपनीज जो होती हैं बहुत सस्ती वैल्यूएशन पे मिलती हैं, तो सर हम तो सोचेंगे कि सस्ती वैल्यूएशन पे मिल रहा है, कम मल्टीपल पे मिल रहा है, तो फिर तो पैसा बनेगा। बट वहां पर कहानी है कि वहां पर ग्रोथ इतनी अच्छी नहीं है, और ग्रोथ इतनी अच्छी नहीं है इसलिए पैसा बनता भी नहीं है। सो ग्रोथ, अब ग्रोथ कौन सी चाहिए सर, अर्निंग्स में ग्रोथ हो कि सेल्स में ग्रोथ हो? तो जब तक सेल्स में ग्रोथ ही नहीं होगी तब तक अर्निंग्स में ग्रोथ होना पॉसिबल ही नहीं है। इट इज लाइक कि जब तक आपकी इनकम नहीं बढ़ेगी तब तक सेविंग्स भी नहीं बढ़ सकते हैं, है ना? क्योंकि सेविंग्स चलो बढ़ाने के लिए कुछ टाइम के लिए बढ़ा सकते हो कि आपने खर्चे अपने कम कर लिए, सेविंग्स बढ़ गई, लेकिन अल्टीमेटली देयर इज अ सीलिंग टू दैट। अल्टीमेटली आपकी सेविंग्स तभी बढ़ेंगी जब आपकी इनकम बढ़ेगी। इसी तरीके से आपके प्रॉफिट्स, आपकी इनकम, आपकी अर्निंग्स तभी बढ़ सकती हैं जब पहले आपकी सेल्स बढ़े। तो सेल्स ग्रोथ अगर आ जाती है तो अल्टीमेटली कभी ना कभी जाके इनकम ग्रोथ, सॉरी आपकी अर्निंग्स ग्रोथ तो आ ही जाती है। तो सेल्स ग्रोथ होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और जो ग्रोथ वाले सेक्टर होते हैं उनका मल्टीपल भी एक्सपेंड हो जाता है विद टाइम। जैसे जिस सेक्टर में ग्रोथ होगा वो सारा पैसा वहीं पर आएगा। ऑल द मनी दैट विल बी चेज्ड बाय दैट स्टॉक व्हिच हैज द हाईएस्ट ग्रोथ, एंड हेंस उस मल्टीपल उसका एक्सपेंड कर जाएगा। तो पी एक्सपेंशन भी हो गया आपका, आपकी अर्निंग्स भी आ गई आपकी, आपको मतलब ग्रोथ भी मिल गई। अगला है मार्जिन एक्सपेंशन। ऑब्वियस बात है कि अगर मार्जिन एक्सपेंशन होगा तो मेरी अर्निंग्स आ जाएंगी, बढ़ जाएंगी मेरी। आज मार्जिन कम है तो उसमें मैं लॉस में चल रहा हूँ, मार्जिन एक्सपेंशन हो गया, लॉस से प्रॉफिट में भी आ गया, अर्निंग्स बहुत बढ़ गई। ज्यादातर स्टॉक्स में ऑपरेटर का बड़ा, सॉरी ओनर का बड़ा, प्रमोटर का बड़ा स्टेक होता है, क्योंकि उससे स्टॉक का जो सप्लाई वो रिस्ट्रिक्टेड है। तो सप्लाई रिस्ट्रिक्टेड रहेगा तो वही डिमांड सप्लाई का रूल आ गया कि सप्लाई आपकी कम है डिमांड ज्यादा है तो स्टॉक प्राइस बढ़ता है। तो अगर बहुत ज्यादा सप्लाई होगी, एक स्टॉक का ओवरहैंग क्रिएट होकर रहेगा मार्केट में, तो पैसा कम बनता है। कैपिटल एलोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। सारे के सारे अच्छे बिजनेसेस में बहुत ही अच्छी क्वालिटी की क्या होती है, कैपिटल एलोकेशन होती है, और हम इसके बारे में डिस्कस भी करेंगे। देयर शुड बी अ लॉन्ग रनवे टू ग्रोथ एंड री इन्वेस्ट योर अर्निंग्स। तो जो अर्निंग्स आप लेकर आ रहे हो उनको फर्दर बिजनेस में री इन्वेस्ट करके फर्दर ग्रो करने का बहुत बड़ा स्कोप होना चाहिए। तो ऑब्वियसली वो एक बड़ा मार्केट होना चाहिए। अगर आपने छोटे से मार्केट में आपकी कंपनी है तो वहां पर स्कोप ही कम है, तो इवन आप ज्यादा कुछ कर ही नहीं सकते हैं क्योंकि आपके पास लॉन्ग रनवे फॉर ग्रोथ नहीं। तो हमको ऐसे बिजनेस देखने होते हैं जहां पर हमको 10 साल, 20 साल, 30 साल का हमको दिख सकता है कि यहाँ पर इस तरीके से ग्रोथ आ सकती है। बहुत इंपॉर्टेंट है मोड्स होना, कॉम्पिटेटिव एडवांटेज होना, कैसी क्या चीज है जो कि आपका कंपटीशन आकर आपको पछाड़ नहीं सकता। ठीक है, अब क्या क्या हो सकता है मोट, प्राइसिंग पावर हो सकता है। अब प्राइसिंग पावर हमको ग्रॉस मार्जिन से देखता है, तो अगर एप्पल अपना फोन बेच रहा है सो ऑब्वियसली इट हैज प्राइसिंग पावर। सो दैट इज अ इंपॉर्टेंट थिंग कि इफ यू आर एबल टू चार्ज अ प्रीमियम फॉर द सेम एग्जैक्ट सेम प्रोडक्ट दैट मीन्स दैट यू हैव प्राइसिंग पावर। अगर सेम फोन के लिए जिसके लिए सैमसंग 50,000 चार्ज कर रहा है, एप्पल कैन चार्ज 1 लाख रुपीज, इट डेफिनेटली शोज दैट इट हैज प्राइसिंग पावर। और प्राइसिंग पावर में हमेशा ग्रॉस मार्जिन ज्यादा होते हैं, देखने का तरीका ये, ग्रॉस मार्जिन ज्यादा है तो प्राइसिंग पावर ज्यादा होगी। अगर प्रोडक्ट बनाया 20-30 रुपये में, 100 रुपये में बेच दिया, आपका बड़ा ग्रॉस मार्जिन हो गया, इसका मतलब के पास प्राइसिंग पावर है। आपकी हाई रिटर्न ऑन कैपिटल होनी चाहिए, आपका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और रिटर्न ऑन इक्विटी हाई होनी चाहिए, बिकॉज ये दिखाता है कि बिजनेस में एफिशिएंसी कितनी है, बिजनेस में स्कोप कितना है, कितना अच्छा क्वालिटी बिजनेस है। जितना अच्छा क्वालिटी बिजनेस होगा उतनी ही ज़्यादा उसमें क्या होगी, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड एंड रिटर्न ऑन इक्विटी होगा, और उसी को कैपिटल को फर्दर री इन्वेस्ट करने की अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए बहुत लंबी समय तक, के जिसको हम बोलते हैं कि लॉन्ग रनवे टू ग्रोथ। एक स्टेबल इंडस्ट्री में हो इससे ही बेटर है कि एक ग्रोइंग इंडस्ट्री में हो, जो इंडस्ट्री ग्रो कर रही है, जो इंडस्ट्री बूम कर रही है इसमें हो। ठीक है, लेकिन इंडस्ट्री के टिकना ही बहुत जरूरी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यू आर कोडैक एंड यू आर सेलिंग एनालॉग कैमराज, बट इंडस्ट्री चेंज हो गई कुछ टाइम में कि डिजिटल कैमराज आ गए, तो वो अनस्टेबल इंडस्ट्री हो गई और इस चक्कर में पैसा नहीं बना। बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आपको अगर कोई 100 बैगर आइडिया मिल भी गया, लेकिन आपने लगाए उस पर 10,000 रुपये, वो 100 गुना हो भी गया तो कितना होगा, 10 लाख रुपये होगा। 10 लाख रुपये काफ़ी अच्छा पैसा है, लेकिन उससे आपके जीवन चेंज नहीं हो जाएगा। आपका जीवन जब चेंज होगा जब आपने जिस स्टॉक पर आपको कन्विक्शन है कि 100 बैगर हो सकता है,
आपने उस पे लगा दिए 5 लाख रुपए, तो 5 लाख रुपए लगा दिए तो 5 करोड़ हो जाएंगे ना, तो देयर देयर इज अ लॉट ऑफ स्कोप। बट अगर आपने इसीलिए द थिंग दैट इज सेड इज दैट द अल्टीमेट थिंग इज एलोकेशन, एलोकेशन इज द की, बाकी सब बकवास है। इफ द बेस्ट स्टॉक जो आपको मिल गया उस पर आपने एलोकेट ही कम किया, तो इवन रिटर्न मिल गया से फायदा क्या है। फॉर एग्जाम्पल आपका आपके पोर्टफोलियो का आपने किसी स्टॉक पर 1% बेट किया और वो 100 बैगर हो भी गया, तो उससे 1% से 100% हुआ, तो एक तरीके से एक्स्ट्रा आपको 99% का प्रॉफिट हुआ। तो एक तरीके से बाकी सारे स्टॉक अगर आपके सेम रहे, एक स्टॉक आपका 100 गुना हो भी गया, तो आपका पोर्टफोलियो का रिटर्न कितना आएगा? मात्र 99%, जब सारे स्टॉक सेम रहे, एक स्टॉक ने 100 गुना दे दिया। लेकिन वहीं पर अगर आपने 10% एलोकेट किया होता तो बात कुछ और होती। तो इसीलिए अगर आपको सही आइडिया मिल गया, अगर आपको कन्विक्शन है तो उसको होल्ड करिए। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि उसमें बड़ा पैसा लगाना है, उसमें बड़ा एलोकेशन करना है, जिससे कि आपकी सिर्फ गाड़ी ना बदले, आपका घर बदले, आपकी जीवन चेंज हो आपका। अगर आपको लॉन्ग टर्म खिलाड़ी बनना है तो आपको मैक्रो की न्यूज की भाई इसने इन्फ्लेशन हो गया इतना, इसने ट्रंप ने ऐसा कर दिया या फिर बाइडेन ने ऐसा कर दिया या नितिन ने इधर रॉकेट मार दिया या फिर हमारे पुतिन जी ने यूक्रेन पर बम गिरा दिया या फिर क्रूड ऑयल ऐसा हो गया या फिर अब पॉवल ने इंटरेस्ट रेट का कुछ कर दिया। जितना ज्यादा आप मैक्रो में उलझे रहोगे उतना परेशान रहोगे। अगर आपको लॉन्ग टर्म, अगर शॉर्ट टर्म को करना है तो ऑब्वियसली मैक्रो इंपॉर्टेंट है, सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, तो न्यूज इंपॉर्टेंट है। लेकिन जब आप लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हो तो न्यूज का आपको इंपॉर्टेंस है ही क्या? फिर तो आपका पूरा जो लॉन्ग टर्म एनालिसिस है उसमें आप कंपनी देखोगे ना कि मेरी कंपनी कैसी है। अगर कंपनी अच्छी है तो लॉन्ग टर्म अच्छा ही करेगी वो, क्योंकि उसकी अर्निंग्स आएगी। और अल्टीमेटली अगर हम लॉन्ग टर्म में बात करें तो स्टॉक एक ही चीज से चलता है, वो है अर्निंग्स और प्राइस अर्निंग रेशियो। अगर पी कम है, पी का एक्सपेंशन हो गया और अर्निंग्स आ गई, तो कोई रोक नहीं सकता स्टॉक को बढ़ने से यार। तो पूरा खेल ही अर्निंग्स का ही है। बट इसमें क्या है, इट इज वेरी बोरिंग। जैसे कि जो कॉफी कैन अप्रोच भी है, जो सौरभ मुखर्जी बोलते हैं कि आप स्टॉक ले लीजिए कॉफी कैन की तरह और उसको फिर देखिए मत, 10 साल बाद खोलिए तब पता चलेगा क्या स्टॉक्स आए, वो स्ट्रेटेजी ठीक है। लेकिन मेरे ख्याल से इसका बेटर वर्जन क्या होगा कि आपने स्टॉक लिया फुल कन्विक्शन के साथ, अच्छा एलोकेशन किया, होल्ड किया, ये छोटे मोटी मैक्रो न्यूज से परेशान नहीं हुए आप, लेकिन आपने कंपनी की जो परफॉर्मेंस है, कंपनी का बिजनेस कैसा चल रहा है उस पर ध्यान दिया कि कंपनी में ग्रोथ आ रही है, क्या अर्निंग्स आ रही है, क्या प्रोडक्ट अच्छे आ रहे हैं, क्या कंपनी का डे बाई डे बेटर हो रही है या फिर वर्स की तरफ जा रही है, आपने बिजनेस मॉडल क्या चल रहा है कंपनी का, ये सबको देखा। और उसके हिसाब से आपने, अगर इफ थिंग्स आर गोइंग करेक्ट देन यू आर होल्डिंग द स्टॉक, एंड इफ नॉट देन यू हैव टू ऑब्वियसली एग्जिट, राइट? सो इट इज कंटिन्यूसली रीअसेसमेंट है, बिकॉज आजकल की इतनी चेंजिंग दुनिया में 10 साल आप भूल जाओ, दैट्स नॉट अ गुड अप्रोच। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कंसंट्रेशन। आपको हमेशा सब लोग बोलेंगे कि डाइवर्सिफाई, रिस्क मैनेजमेंट करो, डिवर्सिफाई कर दो, लेकिन जब आप छोटे कैपिटल से स्टार्ट कर रहे हो तो डाइवर्सिफिकेशन करके पैसा नहीं बनेगा। पैसा बनेगा जब आप अच्छी क्वालिटी के स्टॉक्स ढूंढोगे, सबसे बेस्ट स्टॉक्स ढूंढोगे जिसमें आपको हाईएस्ट कन्विक्शन हो और उसमें बड़ा पैसा लगाओगे। वही वाली सेम बात है कि अगर आपने 100 स्टॉक्स ले लिए और सब पे 1% एलोकेशन कर दिया, 99 नहीं चले, इनमें से एक 100 बैगर हो गया, तो भी आपकी लाइफ चेंज नहीं होगी। आपकी लाइफ चेंज तब होगी जब आप उसके ऊपर 10% 20% एलोकेट करोगे, तब वो जाके 100 बैगर हुआ, तब आपकी लाइफ चेंज होगी। तो नंबर ऑफ स्टॉक्स को कम करना है। ऑब्वियसली ऐसा नहीं करना कि एक दो स्टॉक्स ही आपके पास, आपके पास 6-8 स्टॉक होने चाहिए, बट 6 to 8 स्टॉक या 10 स्टॉक से ऊपर नहीं रखने हैं पोर्टफोलियो में, बिकॉज वहां पर आपका डिवर्सिफिकेशन की जगह ओवर डिवर्सिफिकेशन हो जाता है। पैसा हमेशा कंसंट्रेशन से ही बनता है। जो भी चीज हम सोचते हैं ना कि लेवरेज खराब होता है, कंसंट्रेशन खराब होता है, लेकिन जितने लोगों ने कम कैपिटल से स्टार्ट करके बड़ा पैसा बनाया है, वो सबने लेवरेज यूज किया, सबने कंसंट्रेशन का इस्तेमाल किया। क्योंकि अगर आपने पैसे को बहुत फैला दिया, आपने डाइवर्सिफाई कर दिया, आपने 200 स्टॉक खरीद लिए, तो 200 स्टॉक तो भाई ऐसा है नहीं कि 30-30% सीएजीआर से ग्रो करें अगले 20 साल तक। करने वाले नहीं करने वाले, क्योंकि 200 200 स्टॉक अगर 30% सीएजीआर से ग्रो कर रहे हैं, इसका मतलब कि इकोनॉमी तो 20-25% से ग्रो कर रही होगी, तभी तो 200 स्टॉक 30% सीएजीआर से ग्रो कर रहे हैं। दैट इज नॉट पॉसिबल। अल्टीमेटली जीवन में हम जिस चीज को सबसे ज्यादा अंडर एस्टिमेट करते हैं, लक आपके साथ होना चाहिए, भगवान आपका साथ दें, लक आपके साथ हो और आपके स्टॉक्स चल जाएं, और ये हम सब चाहते हैं।